बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू खाना ख़जाना विद सफ़िया। मेरी यूट्यूब फैमिली को अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ सवैयों के काढ़े की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। आजकल सर्दी से लोगों को बहुत नज़ला ज़ुकाम और खांसी है। आप 15 मिनट में ये सवैयों का काढ़ा बनाएं, नज़ला ज़ुकाम और खांसी से छुटकारा पाएँ। तो फिर चलते हैं हम रेसिपी की तरफ, जिसके लिए हमें चाहिए 4 खाने के चम्मच सवैयाँ, जिन्हें हमने हाथ से बारीक बारीक तोड़ लिया है। थोड़ी सी अदरक, जिसकी मैंने लंबी कटिंग कर ली है। 4 अदद लौंग, 2 टुकड़े दालचीनी के, 4 खाने के चम्मच चीनी। मैं तकरीबन 2 प्याली काढ़ा बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने 3 प्याली पानी लिया है। इसमें अदरक, लौंग, दालचीनी ऐड करके बॉयल होने के लिए रखेंगे। जैसे ही इसमें उबाल आएगा, इसमें सवैयाँ ऐड करके मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। देखें, ये अच्छी तरह गल चुकी है। अब इसमें चीनी ऐड करके 5 मिनट मज़ीद पकाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और कमेंट्स करना ना भूलिएगा। माशाल्लाह, देखें कितना प्यारा कलर आया है। सवैयाँ अलग और काढ़ा अलग हो चुका है। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम की छुट्टी करने वाला काढ़ा तैयार है।